बनती भी अगली वीडियो। ये जी हम शिकार पे आए हैं। ये अयान है और ये मैं हूँ। हाँ ये चाचू आ रहे हैं। पूरा व्यू है जी। शिकार अभी कर चले हैं, यानी कि मच्छी वगैरह साढ़े जाल पे है। अयान सारा निज़ाम है। हाँ क्या मैं अरमान है। चाचू क्या सारा निज़ाम है। निज़ाम बन रहा है, सही है। मुर्गा भी हाँ उतने मुर्गा भी जा रही यार, क्या बंद नहीं अरमान। ये जी हम आ गए। हम हमारी जो वो है ना मोटर वो हो गई बंद होने। तकनीकी मसला आ गया। चाचू साढ़े इडनी आर्टिफिशियल थले निका नहीं पानी आ गया। मैं समझ डुग गया। चलो फिर तो रोले नहीं जी। हूँ रमान है मैं हाँ कितना प्यारा रमान तो मैं ये अयान है वो हमारे चाचू। पूरा निज़ाम है सारा सिस्टम सेटअप है। हमने ना अब ये जो है ना ये बतखें जो है ना ये आर्टिफिशियल हमने लगा दी थी, ठीक है। और अम्मा भी ये खुद आर्टिफिशियल बतखें थी हमारे। ये हमारी बंदूक है। ये बतखें हमने कोई 150-200 बतखें जो है ना हमने तो लगा दी। अब इनको देख के इनकी जो दोस्त हैं वो आएंगी, यानी कि इनकी जो भैया बच्ची समझो कि हैं मतलब मेल है ना, तो इनकी जो बच्चियाँ दोस्त हैं ना वो आएंगी, तो फिर गपशप करने के लिए सेट करते समझो। तो इस वजह से अब हम उनको पकड़ लेंगे। कुछ बच्चे आएंगे तो कुछ बच्चियाँ आएंगी। हाँ क्या हुआ। ये सारी सिस्टम स्टोरी अयान है। ये सारा बड़ा शिकारी है इनकी। चुप करना यार, मस जानी शर्म कर। चुप ऐसा निज़ाम कितने है फुल सर्दी का निज़ाम है, ठीक है। अच्छा सारे यहाँ बड़ा डूका पानी के इतने को नहीं डूका ना, आगे पानी बड़ा डूका। छाल ना मारे मत खाने इंतजार करिए। ऐसा सारी सिस्टम स्टोरी रहमान है तो चाचू भी है पीछे। वो सारे बड़े शिकारी प्रोफेशनल शिकारी। असि ना त्रै एक है देखना ऐसी ट्रेन होना है। ट्रेन ट्रेनिंग ले रहे हैं। ट्रेन पे आए हैं दो बंदूकें 4 हैं। ये सारी सिस्टम चुप करना यार, चुप कर यार, शर्म कर यार शिकार ना जैसी सारी सिस्टम स्टोरी। दूर तक कोई बंदा नहीं ना बंदे की ज़ात होवे, एक तू होवे एक मैं हो, इसी तरह शेयर पड़ता है। सही है, ठीक है। चलो आसमान पास कर।